आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी से शुक्रिया मत बोलिए। आप अकेले अपना घोंसला बनाएंगी तो आपको सुबह हो जाएगी। मैं घोंसला बनाने में भी आपकी मदद कर देता हूँ। सुनकर टोनी खुश हो गई और फिर दोनों ने मिलकर शाम होने से पहले ही टोनी के लिए घोंसला तैयार कर लिया। आपका फिर से बहुत बहुत शुक्रिया। उसी टाइम वहाँ से गोल्डी चिड्डा गुजर रहा था। जब उसने राजू को टोनी के साथ देखा तो सोचने लगा, अरे ये राजू किस चिड़िया से बात कर रहा है? इस चिड़िया को पहले तो कभी नहीं देखा मैंने, चोंच मार के। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।